आशु ये तो बताओ, मालिक मकान ने इतना जलील करके धक्के देके हमें घर से बाहर निकाल दिया, आखिर क्यों? हाँ, ये सब शहरी की वजह से हुआ। ना ये मालिक मकान की नौजवान बेटी को छेड़ता, ना वो गुस्से में आके हमें घर से निकालता। बताओ जरा, कोई गैरतमंद आदमी ये सब बर्दाश्त करेगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तू तो बहुत ही बेगैरत है, तेरी वजह से हम दोनों दर बदर हो रहे हैं। तो रुपया खाया, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये झूठ बोल रहा है। अब्बा ने ना किराया नहीं दिया, इस वजह से मालिक मकान ने निकाल दिया और फिरोज भी किरण को लेके भाग गया। अरे भाग नहीं गया भाई, किरण को लेके अलग हो गया वो। अच्छा अच्छा, अरे अब्बा मैं तो कह रहा हूँ यार, रक्षा कर लो भाई अब। ये पता है फिरोज कहाँ गया है? नहीं। तो रक्षा लेके चांद पे जाओगे क्या? अरे चिंची कर लो। भैया चिंची भी एक स्टॉप पे छोड़ देगी, अगले स्टॉप का पता है तुम्हें? नहीं। ना स्टॉप का पता है ना कुछ पता है। चिंची कर लो, रक्षा कर लो, मशवरे देने आते हैं बस दोनों को।